अगर आपका भी YouTube शॉर्ट्स चैनल है तो आप भी YouTube स्टूडियो ओपन करके वीडियो की एनालिटिक्स पे जाके इस साउंड पेजेस वाले फीचर को देखकर कंफ्यूज होंगे कि ये कौन सा फीचर है जहाँ से मुझे व्यूज़ मिल रहा है। तो मैं आपको बता दूं, जब आप YouTube शॉर्ट्स ओपन करते हैं तो आपने कभी ना कभी तो इस यूज़ दिस साउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक किया ही होगा। तो अब यहाँ से जो भी व्यूज़ हमारी शॉर्ट्स वीडियो पे आता है, सिर्फ वही व्यूज़ साउंड पेजेस वाले फीचर पे शो करता है। समझ गए?